हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि पंखे में यदि तू तू की आवाज़ आए तो उसमें क्या रीज़न है। आपको भी पंखे को चेक करके देखना है कि कनेक्शन कर रहे हैं उसी प्रकार आपको भी कनेक्शन करने के बाद देखना है पंखा घूम नहीं रहा, बस तू तू की आवाज़ कर रहा है तो क्या कारण हो सकता है। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए वीडियो को लगातार पूरा देखें। पंखे को खोलना है, तीनों पेज खोलने के बाद फिर देख रहे हैं कि इसकी ये सीट कटी हुई तो नहीं है और पंखे में चाल तो नहीं है। तो हमें ना तो पंखे में चाल लग रही है बेरिंगों में और ना ही सीट कटी हुई है। इसका कारण ये पंखा घर पर खुला हुआ है, तो आप खोले तो इसको देख रहे हैं इसी प्रकार इसकी सेटिंग करें। फिर आपको पंखे को ये लूज था, इस कारण तू तू की आवाज़ कर रहा था, तो आपको पंखों को इस प्रकार सेटिंग करके फिट करना है। लूज होने के कारण पंखा तू तू की आवाज़ कर रहा था। अब आपके सामने देखना, और भी अनेक कारण हो सकते हैं, तो आप कमेंट करना, उसका भी वीडियो ज़रूर बनाएंगे। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। फिटिंग की सेटिंग नहीं थी, मिस्टेक। ये देखो, अब पंखे से तू तू की आवाज़ नहीं आएगी। लूज होने के कारण पंखे में तू तू की आवाज़ आ रही थी। इस प्रकार करिए सेटिंग।